तो ये है अपना टोटो, जिसे आपने पिछली वीडियो में भी देखा होगा। और उस दिन के बाद से टोटो में बहुत सारे चेंजेस भी आ गए हैं, जैसे कि अब मुझे इसे अपने हाथों से फीड नहीं कराना पड़ता, क्योंकि अभी अपने आप ही अपना खाना खा लेता है। और ये कभी कभी एक टांग पर खड़ा होकर तपस्या भी करने लगता है। एंड इसकी गर्दन काफी फ्लेक्सिबल होने की वजह से ये अपनी गर्दन को पूरा 360 डिग्री तक घुमा लेता है। तो चलो अब इससे कुछ एक्टिविटीज कराते हैं, जैसे कि ये इस चूड़ी को अपनी गर्दन से बाहर निकाल पाता है या नहीं। जलवा है हमारा। एंड अब नेक्स्ट होगा इसका बैलेंसिंग टेस्ट, जिसमें टोटो को इस पाइप पर बैलेंस करना होगा। एंड सरप्राइजिंगली टोटो ने इस टेस्ट को एकदम क्लियरली पास कर लिया। एंड फाइनल में अब देखते हैं कि ये अपने नाम को सुनकर कैसे रिएक्ट करता है। टोटो टोटो। क्या रे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? दिहाड़ी लगा जा। बड़ा अच्छा रिप्लाई दिया यार।